Hi everyone, so this video is for class 12 students. Here in this video I'm going to discuss about the topic effectiveness and efficiency. So let's start with effectiveness and why effectiveness is very necessary in business organization. So guys, sabse pehle hame effectiveness ke concept ko samajhna hai. Effectiveness refers to completion of target on time. Yes, effectiveness का मतलब होता है guys कि अगर मैं आपको कोई target दे रही हूँ, आपने वो target time पे complete कर दिया, that means you are working very effectively in your organization. See guys, अगर आपको कोई business manager कोई भी target allot करते हैं और अगर आप उस target को on time complete करके उनको proper feedback दे देते हैं, that means you are working very effectively in your business organization. Effectiveness में जो हमारा main concern होता है वो सिर्फ time से होता है कि अगर मैं आपको आज कोई task दे रही हूँ वो task on time complete हो जाना चाहिए. That is called effectiveness, which plays a major role in business organization. It means that if you complete the target on time, that means you are working effectively in your business organization. While on the other hand guys, efficiency refers to completion of target on time with minimum involvement of cost and proper utilization of resources. Listen to me very carefully, that efficiency refers to completion of target on time plus minimum involvement of cost and optimum utilization of resources. Guys, जब हम efficiency की बात करते हैं तो efficiency में हम target तो complete होना ही चाहिए time पर साथ के साथ आपकी cost कम लगनी चाहिए and resources का proper utilization होना चाहिए. Because अगर आप किसी भी employee को कोई particular target complete करने के लिए आप उन्हें कोई भी target assign कर रहे हैं और आप हमेशा उसी एम्प्लॉय को वो टारगेट देना प्रेफर करेंगे जो टास्क भी टाइम पे कंप्लीट करें और साथ के साथ कॉस्ट भी आपकी कम लगे. बिकॉज कॉस्ट अगर बिजनेस में आपकी सेव होती है तो इसका मतलब है कि आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है. कॉस्ट सेविंग इज वेरी नेसेसरी, कॉस्ट कटिंग इज वेरी नेसेसरी इन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. सो दैट इज वाई ineffectiveness our main concern is only from the time, that if you complete the task on time, that means you are working effectively in business organization. But in efficiency, we must have to complete the target on time with minimum involvement of cost and make sure ki aapke resources ka proper utilization ho. That is why in an organization, effectiveness and efficiency both are same sides of the same, both are the two sides of same coin. That is why effectiveness and efficiency plays a major role in business organization. Let us take an example so that we can able to understand this topic very well. Suppose in an organization, a production manager has assigned a target to employees that you have to complete this particular target. You have to complete 10,000 units of goods. You have to produce 10,000 of goods in a month. And the employees had done this on time. That means employees are working very effectively in business organization. This is called effectiveness. Now let's come to efficiency also, and हम एक ऐसा example लेने वाले हैं अब जिससे हमें दोनों ही चीज़ें clear हो जाएगी कि effectiveness and efficiency का क्या concept होता है. So हम इस example को और अच्छे से discuss करते हैं कि effectiveness and efficiency, ताकि आपको और अच्छे से clear हो जाए कि इसका क्या role होता है हमारे business के अंदर. So listen to the example very carefully. A company's target is to produce 5,000 units of goods in an year. एक company है जिसका target 5,000 units produce करना है goods एक साल के अंदर.
and company is working under double shifts due to power failures. कई बार power failure के चक्कर में उनको double shift में भी काम करना पड़ रहा है. And hence the result क्या हुआ, आप ध्यान से सुनिएगा कि company achieved the target of producing 5,000 units of goods, but the company had underutilized the resources. कंपनी की जो प्रोडक्शन की कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा लगी, साथ के साथ रिसोर्सेज का अंडर यूटिलाइजेशन हुआ. तो अब आप बताइए क्या कंपनी इफेक्टिव है या एफिशिएंट है. ध्यान से सोचिएगा कि एक कंपनी का टारगेट 5,000 यूनिट्स ऑफ गुड्स प्रोड्यूस करना था और एक साल के अंदर अंदर दिस इज़ द कंपनीज टारगेट. And in order to achieve this target, company is working under double shifts due to power failure. Company achieved this target. Company achieved the target of producing 5,000 units of goods in a year. But the problem is that कि उन्होंने resources का under utilization किया, उनकी cost save नहीं हो पाई. तो क्या company effective है या efficient है या दोनों में से कुछ भी नहीं है? Yes. Company is working effectively, but the company is not efficient because company completed the target on time of producing 5,000 units of goods in a year. But the company ne resources ka bahut zyada underutilization kiya, wastage kiya. Company ki production cost bahut zyada lagi goods ko produce karne mein. That is why company is effective, but कंपनी इज नॉट एफिशिएंट. तो इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी एक ऑर्गेनाइजेशन में गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. और आप सब बहुत ध्यान से सुनेगा बिकॉज आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए. ट्वेल्थ क्लास में जो आपके सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वो केस स्टडीज पूछी जाती है. और CBSE ने केस स्टडीज क्यों इंट्रोड्यूस किया, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप लॉजिकली चीज़ों को ऑब्जर्व कर पाए. बिजनेस को आप सिर्फ अपनी स्टडी लाइफ में नहीं बल्कि आप प्रैक्टिकल लाइफ में भी इम्पोज कर पाए, जो कि बहुत ज़रूरी है. तो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट फॉर द कॉमर्स स्टूडेंट्स. केस स्टडी स्पेशली गाइस इसीलिए इंट्रोड्यूस की गई है ताकि आप लोग चीज़ों को एनालिटिकली सोचें, आप इस बिजनेस स्टडीज़ को अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी इम्पोज करें ताकि आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिले. तो दैट इज़ वाई इन्होंने CBSE ने हमें केस स्टडी का स्ट्रक्चर आपको दिया है, ताकि आप केस स्टडीज़ को कितने बेहतर तरीके से हैंडल कर सकते हैं. और केस स्टडीज़ वही स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से टैकल कर पाएंगे जिनके कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से क्लियर होंगे. एंड आई होप कि आपको इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुआ हो. ओके गाइज, सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज़ ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट. कि ऑर्गेनाइजेशन में जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, व्हाट आर द मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट. सो गाइस देयर आर थ्री मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बिजनेस मैनेजमेंट के तीन मेजर ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिसके बारे में हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं. गाइस फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, जिसे हम अदर फॉर्म में इकोनॉमिकल ऑब्जेक्टिव भी कहते हैं. ये चीज़ आपने क्लास 11th में भी पढ़ी होगी, बट स्टिल इस चीज़ का हम थोड़ा सा यहाँ पे भी रिवाइज करा लेते हैं बिकॉज ये 12th के भी चैप्टर 1 में है. बिकॉज देखो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में आपका जो मेन फोकस होता है दैट इज़ प्रॉफिट, सर्वाइवल एंड ग्रोथ. यस, आप बिज़नेस किस लिए स्टार्ट करते हैं, आप बिज़नेस में हम कैपिटल क्यों इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि आपका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो प्रॉफिट अर्न करना होता है. द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ एवरी बिजनेस इज़ टू अर्न हाई अमाउंट ऑफ प्रॉफिट. सो गाइस तो ऑर्गेनाइजेशन का जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है, हमारे बिजनेस सेक्शंस का जो हमारा जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है दैट इज़ ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव. Organizational objective is also called as economical objective, where in an organization we focus on to enhance our profit, कि हमें profits को increase कैसे करना है. Because आपकी organization के अंदर profits increase होंगे तभी आपकी company long run तक competitive market के अंदर survive करेगी. कंपनी अगर competitive market में survive करेगी तभी कंपनी ग्रो
ग्रो करेगी, तभी कंपनी की डेवलपमेंट हो पाएगी, तभी कंपनी का एक्सपेंशन हो पाएगा। दैट इज़ वाई एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर सबसे मेजर जो ऑब्जेक्टिव होता है दैट इज़ इकोनॉमिकल ऑब्जेक्टिव, जहाँ पे हर कंपनी हर ऑर्गेनाइजेशन इस चीज़ के ऊपर फोकस करती है कि आपको प्रॉफिट कैसे इंक्रीज करना है, आपको कैसे रिटर्न्स बढ़ाने हैं, कि हम जहाँ पे भी किसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करें वहाँ पे हमें हाई रेट ऑफ रिटर्न्स मिले, रिटर्न्स अच्छे मिले, प्रॉफिट हो ज़्यादा से ज़्यादा, आपकी ग्रोथ हो, आपका एक्सपेंशन हो, आप लॉन्ग रन तक कॉम्पिटिटिव मार्केट में सर्वाइव कर पाए। तो दिस इज़ द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट। सो गाइज, नाउ द सेकेंड ऑब्जेक्टिव इज सोशल ऑब्जेक्टिव। वॉट इज सोशल ऑब्जेक्टिव? सोशल ऑब्जेक्टिव, जस्ट इमेजिन कि सपोज मान लीजिए आप सारा का सारा कॉन्सेंट्रेशन सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट अर्न करने में कर रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ में कर रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि कंपनी लॉन्ग रन तक कॉम्पिटिटिव मार्केट के अंदर सर्वाइव करे। यू आर बेसिकली फोकसिंग ऑन द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव एरिया, बट यू आर नॉट फोकसिंग ऑन द सोशल ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस। वॉट इज सोशल ऑब्जेक्टिव? Let us take an example. If you are providing good quality of products to your customers at reasonable rate, it also comes under social objective. When you are providing large number of employment opportunities to the rural areas, to the backward regions of the society, this is the social objective. सोशल ऑब्जेक्टिव का मतलब बेसिकली क्या होता है कि अगर आप ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव पे फोकस कर रहे हैं, आप प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, सर्वाइव कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव मार्केट में लॉन्ग रन तक, ग्रोथ रेट आपकी बढ़ती जा रही है, पर वहीं दूसरी ओर आपको अपनी सोसाइटी के ऊपर भी ध्यान देना है, आपको सोशल ऑब्जेक्टिव्स को भी फुलफिल करना है, आपको फोकस करना है कि इफ यू आर यूजिंग द रिसोर्सेज ऑफ योर सोसाइटी, इफ यू आर यूजिंग द लैंड ऑफ योर सोसाइटी, देन मेक श्योर यू मस्ट हैव टू डू समथिंग फॉर द सोसाइटी एट लार्ज ऑल्सो। तो जब भी आप बिजनेस सेक्शंस में इन्वॉल्व हैं, आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपको कई चीज़ों के ऊपर बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। आपको ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स को भी प्रायोरिटी देनी होती है, आपको सोशल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में भी फोकस करना होता है कि हम सोसाइटी को कैसे हैप्पी रख पाएँ, कैसे सैटिस्फाइड रख पाएँ। आप हमेशा जो भी गुड्स आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, ट्राई टू प्रोड्यूस at a reasonable cost so that customer उसको easily afford कर पाएँ और साथ के साथ आपका भी profit rate बना रहे, एक balance होना चाहिए। आप good quality of products बेचिए, customers को exploit मत करिए, black marketing मत करिए, adulteration, जो adulterated products होते हैं, ख़राब products होते हैं, इस तरह के products आप market में मत भेजिए। तो that is why social objectives play a most dominant role in business also. कोई भी business अगर profit earn कर रहा है, growth rate उसकी अच्छी है, तो साथ के साथ आपको society के ऊपर भी ध्यान देना ज़रूरी है। तो social objective is very necessary in business management also. And the last objective of business management is personal objective. Yes guys, what is personal objective? पर्सनल ऑब्जेक्टिव का कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई एम्प्लॉय सिलेक्ट करने के बाद आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आता है, तो उसकी कुछ पर्सनल नीड्स होती है, आपको उस नीड्स के ऊपर भी फोकस करना है। पर्सनल ऑब्जेक्टिव मीन्स कि जब भी आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एम्प्लॉय से अगर काम ले रहे हैं, तो आप उनको टाइम पर सैलरी प्रोवाइड करिए, उनको हर तरह के बेनिफिट्स प्रोवाइड करिए, ताकि उनको पूरी तरह से सैटिस्फेक्शन हो आपके ऑर्गेनाइजेशन से। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं अपने एम्प्लॉयज़ के साथ, इट मीन्स इससे आपके ऑर्गेनाइजेशंस पे बहुत ही एडवर्स इफ़ेक्ट पड़ सकता है। अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ से काम ले रहे हैं, तो मेक श्योर आपको इन चीज़ों के ऊपर भी मॉनिटरिंग करनी है कि आपके एम्प्लॉयज़ को ऑन टाइम सैलरी मिले, उनको हर तरह के बेनिफिट्स मिले, उनकी जॉब सिक्योरिटी हो। बिकॉज़ जब भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक एम्प्लॉय मल्टीपल पर्पज़ से आता है,
उनकी कुछ डिफरेंट डिफरेंट नीड्स होती है. लाइक अब्राहम मैस्लोज जो एक फेमस साइकोलॉजिस्ट रह चुके हैं, जिन्होंने ह्यूमन नीड्स के ऊपर थ्योरी बनाई थी, जिसका बेसिकली मोस्ट पॉपुलर थ्योरी थी जिसका नाम था अब्राहम मैस्लोज नीड हायरार्की थ्योरी. इन्होंने ह्यूमन नीड्स के ऊपर थ्योरी बनाई थी कि जब भी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय आता है तो वो उसकी कुछ डिफरेंट नीड्स होती है, जैसे बेसिक साइकोलॉजिकल नीड्स मीन्स फूड क्लोथ एंड शेल्टर, कि मतलब आप एक ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर रहे हो फॉर सम बेसिक पर्पस, कि आप अपनी बेसिक नीड्स को पूरा करने हमारे ऑर्गेनाइजेशन आए हो ताकि आपका एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मेंटेन हो. नाउ कुछ लोग होते हैं जो अपनी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नीड्स के लिए आते हैं कि हम जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करें वो ऑर्गेनाइजेशन पूरी तरह से सेफ हो, सिक्योर हो, आपकी जॉब सिक्योरिटी हो. इस पर्पस के लिए भी कुछ लोग आते हैं. कुछ लोग आते हैं अपनी पर्सनल ग्रोथ के लिए, अपनी डेवलपमेंट के लिए, प्रमोशंस के लिए, स्टेटस के लिए. तो हमें उनकी नीड्स को ध्यान में रखना है बिकॉज एम्प्लॉयज़ जो हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन की कहीं ना कहीं बैकबोन है. एम्प्लॉयज़ आर द रियल एसेट्स फॉर योर ऑर्गेनाइजेशन. सो एम्प्लॉयज़ की नीड्स के ऊपर ध्यान देना इज कॉल्ड पर्सनल ऑब्जेक्टिव. आप उनको टाइम पे सैलरी दीजिए, हर तरह से बेनिफिट्स दीजिए ताकि वो और ज़्यादा एफर्ट्स कंट्रीब्यूट कर पाएँ और ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाएँ. सो वी नीड टू फोकस ऑन दीज थिंग्स आल्सो. सो गाइस, आई होप आपको समझ आया कि हमारे बिजनेस मैनेजमेंट के अंदर कौन कौन से मेजर ऑब्जेक्टिव्स होते हैं. ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव फर्स्ट, जहाँ पे हमें फोकस करना पड़ता है प्रॉफिट, सर्वाइवल और ग्रोथ, बिजनेस की ग्रोथ के ऊपर. सेकेंड इज सोशल ऑब्जेक्टिव, जहाँ हमें प्रॉफिट के साथ साथ अपनी सोसाइटी के ऊपर भी ध्यान देना पड़ता है बाय प्रोवाइडिंग देम गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स एट रीजनेबल रेट, बाय प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज टू द रूरल एरियाज ऑफ द सोसाइटी एंड बाय ऑल्सो फोकसिंग ऑन पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स ऑल्सो, जहाँ हमें सबसे ज़्यादा फोकस देना होता है अपने एम्प्लॉयज़ के ऊपर कि हम उनकी हर तरह की नीड्स फुलफिल कर पाएँ. सो गाइज, आई होप आपको आज मैंने डिस्कस किए दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स, इफ़ेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट, आई होप आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा. अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझसे क्वेरीज़ कर सकते हैं. मैं आपको अच्छे से अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ लाइक इट, recommend to other students also, share with others and subscribe my channel for the latest updates. Thanks a lot. Stay safe at home. Thank you so much.